So before starting our next phase, I want to summarize the last lecture, what we have studied in the last lecture. So in last lecture, we have studied meiosis. Meiosis. What was meiosis? The word meiosis come from Greek word meion, meaning to make smaller, since it result in reduction in chromosome number. This is the literal meaning of the meiosis, and we have learned the definition of meiosis. Meiosis is the process by which one diploid eukaryotic cell divide to generate four haploid daughter cell, and we have learned the differentiation between diploid and haploid cell, and we have learned that diploid cell have two set of chromosome while haploid cell have one set of chromosome. Diploid cell chromosome occur in pairs while they are not in pair in haploid cell. And example of diploid cell, all the somatic cells. And example of haploid cell is all the gamete cell like sperm or egg cell or spore, etc. Then we discussed discovery of the meiosis, and I told you in that meiosis was discovered and described for the first time in 1876 in sea urchin cells by German biologist Oskar Hartwig. And this is the view of sea urchin. Then we have also discussed that it is further explained by British cytologists. Cytologists mean the scientists who study the cell biology or chromosomes. So one of the British cytologists, Joseph, named Joseph, he found different number of chromosome in different cells. Specifically, he observed the gamete cells like sperm or egg, and he observed that they contain half of the number of the chromosome as compared to somatic cell. Then we discuss the preparatory phase of the meiosis. They are similar as in the mitosis. And here is the view of flow sheet diagram, which we discussed yesterday. Meiosis process can be divided into two divisions, meiosis one and meiosis two. And meiosis one further divided into karyokinesis one or cytokinesis one. And karyokinesis one further divided into prophase one, metaphase one, anaphase one, and telophase one. And similar way, meiosis two is divided into karyokinesis two, cytokinesis two, and karyokinesis two further divided into prophase two, metaphase two, anaphase two, telophase two. So we have discussed meiosis one. It is a process in which homologous chromosome in a diploid cell separate and two haploid cells are formed. So in first phase of the meiosis, which is meiosis one, what happened? Homologous chromosome in diploid cell separate and two haploid daughter cells are produced. And it is the step in meiosis that generate genetic variation. Meiosis is the first phase or the step of the meiosis, in which we can see that there is a generation of genetic variation. And meiosis, we discuss in under two heading, karyokinesis one and cytokinesis one. And further, karyokinesis one can be studied under the heading of prophase one, metaphase one, anaphase one, and telophase one. So yesterday we have discussed only prophase one. And in prophase one, we have seen homologous chromosome condenses, they begin synapses, synaptomers form, and they occur in bivalent or tetrade form. And chiasmata form between non-sister chromatid, and the from phenomena of crossing over
occur. So we have discussed prophase in very much detail, and the first point of prophase was it is the longest phase of the meiosis. It is the longest phase of the meiosis, and chromosome condense, chromatin material condense here. Then first step we have discussed, the homologous chromosome come line up with each other and form pair by a process called synapses. I discussed it detail yesterday, and you can see watch last lecture also on the YouTube. So next point is bivalent. Each pair of homologous chromosome is called bivalent, and each bivalent has four chromatids, so it may also called tetrade. When non-sister chromatid of homologous chromosome join each other at certain points or along their lengths, so these point of attachments are known as chiasmatas. So these are the sites where chromosome overlap each other, and they do the phenomena of crossing over. So the next stage is the non-sister chromatid of the homologous chromosome exchange their segment. They exchange their segments, as you can see in the animation. They are exchanging their segment, and this process is known as crossing over. So this is the basic process which is the source of genetic variation. So whenever crossing over take place, genetic recombination occur. What is genetic recombination? As you have seen in the last slide or in this animation, you can see that chromosome jo hai apna material kya kar rahe hain, एक दूसरे से एक्सचेंज कर रहे हैं, और जब वो मटेरियल एक्सचेंज करेंगे तो उनका मटेरियल जो है न्यू रिकम्बाइन हो जाएगा, रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा, एक नया कॉम्बिनेशन बन जाएगा। इसलिए क्योंकि जेनेटिक मटेरियल रिकम्बाइन हो रहा है, रिकॉम्बिनेशन उसका हो रहा है, तो इसलिए इस प्रोसेस को जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन कहते हैं। तो एक्सचेंज ऑफ सेगमेंट रिजल्ट इन रिकॉम्बिनेशन ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन, एंड आफ्टर क्रॉसिंग ओवर ईच पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम रिमेन्स बाइवलेंट। यहाँ पे क्रोमोसोम जो है वो बायवलेंट में ही रहते हैं। आप देख सकते हैं कि हर क्रोमोसोम के दो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं, तो दे आर प्रेजेंट इन बायवलेंट फॉर्म। फर्दर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोफेज वन वाज क्रोमोसोम कंडेंस, न्यूक्लियाई डिसअपीयर, न्यूक्लियर एनवेलप डिसइंटीग्रेट और डिग्रेडेड और टूट जाता है, सेंट्रियोल विच वर डुप्लीकेटेड ड्यूरिंग इंटरफेज माइग्रेट टू द ऑपोजिट पोल, वो ऑपोजिट पोल पे चले जाते हैं, और जैसे जैसे वो सेंट्रियोल ऑपोजिट पोल पे जाते हैं, दे फॉर्म स्पिंडल फाइबर, एंड किनेटोकोर फाइबर्स जो हैं वो किनेटोकोर प्रोटीन ऑफ द क्रोमोसोम के साथ जुड़ जाते हैं, उसके साथ लिंक हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं, और नॉन किनेटोकोर स्पिंडल फाइबर जो हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, और टू किनेटोकोर स्पिंडल फाइबर्स जो हैं अटैच होते हैं पेयर ऑफ क्रोमोसोम के। ये डिफरेंस है माइटोसिस और मायोसिस का, कि मायोसिस में दो क्रोमेटिड जो हैं किनेटोकोर स्पिंडल फाइबर के साथ जुड़ते हैं, दो किनेटोकोर स्पिंडल फाइबर दो क्रोमोसोम यानी होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोसोम के साथ जुड़ते हैं, लेकिन माइटोसिस में एक ही क्रोमोसोम जो था वो दो किनेटोकोर फाइबर से जुड़ता है। So this is a important point to be note. और हमने देखा था कि यहाँ तक हमने कल सारा कुछ पढ़ा था, तो today we are going to study the next phases of the meiosis. So next phase of meiosis is metaphase one. So what is metaphase one? The pair of homologous chromosome align along equatorial plane forming the metaphase plate. जैसे कि कल हमने पढ़ा था कि जो किनेटोकोर फाइबर्स हैं वो किनेटोकोर प्रोटीन के साथ ज्वाइन हो जाते हैं, और उसके बाद अगला फेज जो है क्या होता है कि क्रोमोसोम जो है सेंट्रल लाइन में, इक्वेटर लाइन में, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, अपने आप को अलाइन करते हैं इक्वेटोरियल प्लेट पे, और इस फेज को हम करैक्टराइज करते हैं मेटाफेज प्लेट।
ये जो क्रोमोसोम का अलाइन हो जाना एक इक्विटोरियल प्लेट पे, इसको हम कहते हैं मेटाफेज प्लेट। यहाँ पे माइटोसिस और मायोसिस का डिफरेंस आप कर सकते हैं कि मायोसिस में चार सारे क्रोमोसोम लाइन में थे, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि देयर इज अ स्लाइट डिफरेंस। और यहाँ पे क्रोमोसोम के अंदर आप जेनेटिक रिकम्बिनेशन भी देख सकते हैं क्योंकि प्रोफेज के दौरान वो ऑलरेडी हो चुकी है। सो दिस इज द नेक्स्ट फेज मेटाफेज प्लेट। ऑन ओनली वन कैरेक्टर यू हैव टू मेमोराइज अबाउट मेटाफेज प्लेट कि पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम अलाइन अलोंग इक्विटोरियल प्लेन फॉर्मिंग द मेटाफेज प्लेट। द नेक्स्ट फेज इज एनाफेज वन। व्हाट हैपेंड इन एनाफेज वन, किनेटोकोर स्पिंडल फाइबर शॉर्टन। जो किनेटोकोर स्पिंडल फाइबर्स हैं वो क्या हो जाते हैं, शॉर्ट हो जाते हैं, स्ट्रेच होते हैं और वो खींचते हैं ऑपोजिट पोल की तरफ। तो इस खिंचाव की वजह से, इस पुलिंग फोर्स की वजह से क्रोमोसोम जो है एक दूसरे के साथ अपार्ट हो जाते हैं। क्रोमोसोम क्या हो जाते हैं, अपार्ट फ्रॉम ईच अदर। सो इट रिजल्ट इन पुलिंग अपार्ट द क्रोमोसोम ऑफ द ईच पेयर। सो दिस इज द एनाफेज। आप डायग्राम में भी देख सकते हैं और यहाँ पे आप नोट करें इस चीज को कि पूरी की पूरी जो पूरा का पूरा क्रोमोसोम है वो एक दूसरे से अलहदा हो रहा है। सिस्टर क्रोमेटिड आपस में अलहदा नहीं हो रहे, सेंट्रोमियर यहाँ पे टूट नहीं रहा और क्लियरली आप देख सकते हैं कि आधे क्रोमोसोम जो हैं एक तरफ जा रहे हैं और आधे क्रोमोसोम एक तरफ जा रहे हैं। अगर हम इंसानी क्रोमोसोम की बात करें तो उसमें 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम में से 23 क्रोमोसोम एक साइड पे चले जाएंगे और 23 क्रोमोसोम दूसरी साइड पे चले जाएंगे। तो यहाँ पे एनाफेज बहुत इंपॉर्टेंट है रिडक्शन डिवीजन के लिए। मायोसिस को जो हम रिडक्शन डिवीजन कहते हैं कि उसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ रह जाते हैं, वो किसकी वजह से कहते हैं, एनाफेज की वजह से, एनाफेज वन की वजह से, क्योंकि इसमें क्रोमोसोम जो है आधे एक पोल की तरफ चले जाते हैं और आधे दूसरे पोल की तरफ। और जब सेल डिवाइड होगा दो में तो यहाँ पे हैप्लॉइड सेल हमें मिलेंगे, ना कि डिप्लॉइड। So this is the anaphase. The next phase is anaphase further characterized by, since one chromosome is pulled toward one pole, two haploid sets are formed. So each chromosome still contain a pair of sister chromatid. So यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हर chromosome के पास अभी तक पेयर ऑफ सिस्टर क्रोमेटिड मौजूद है, वो सेंट्रोमियर से अलहदा अलहदा नहीं हुए, जैसे कि माइटोसिस में वो अलहदा हो गए थे, यहाँ पे नहीं हुए। होपफुली इट इज क्लियर। द नेक्स्ट फेज इज टीलोफेज वन। व्हाट हैपेंड इन टीलोफेज वन, क्रोमोसोम अराइव एट द पोल। क्रोमोसोम जो है अपने डिफरेंट पोल्स पे आ चुके होते हैं और ईच पोल हैज हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम, बट ईच क्रोमोसोम स्टिल कंसिस्ट ऑफ टू क्रोमेटिड्स। और यहाँ पे स्पिंडल नेटवर्क जो है डिसअपीयर होना शुरू हो जाता है, न्यूक्लियर एनवेल्प जो है दोबारा से रिफॉर्म होना शुरू हो जाता है और हैप्लॉइड सेट क्रोमोसोम जो है उस न्यूक्लियर एनवेल्प में आ जाता है और क्रोमोसोम अनकॉइल हो जाते हैं और अनकंडेंस हो जाते हैं और वो दोबारा से क्रोमोसोम अनकॉइल होके दोबारा से क्रोमाटिन मटेरियल में चेंज हो जाते हैं। जैसे मैंने माइटोसिस में भी आपको बताया था कि टीलोफेज इज द रिवर्स ऑफ द प्रोफेज। सो यू कैन सी हियर इट इज आल्सो रिवर्स ऑफ द प्रोफेज। सो द नेक्स्ट फेज इज साइटोकिनेसिस वन। Cytokinesis 1, the pinching of the cell membrane of animal cell occur and creation of daughter cell is complete. जैसे हमने माइटोसिस में साइटोकिनेसिस डिस्कस किया था एनिमल्स के अंदर, यहाँ पे भी वैसे ही हो रहा है क्लीविज प्रोसेस के जरिए और सेंटर ऑफ द सेल में से या इक्वेटर से मेटाफेज प्लेट जहाँ पे है वहां से सेल जो है पिंच होता है और मेम्ब्रेन जो है वो हो जाती है, मर्ज होती जाती है, फ्यूज होती जाती है और एक सेल से दो सेल डॉटर सेल बन जाते हैं। और इसी तरह प्लांट्स में हमने देखा था कि प्लांट्स में फॉर्मेशन ऑफ सेल वॉल
formation of cell wall in plant cell occur and creation of daughter cell is completed. आप देख सकते हैं यहाँ पे cell wall बनती है और center में से cell plate जहाँ पे बनती है middle lamella जो है develop होती है और वो cell wall बना देती है और वो जहाँ पे cell wall center में बनती है diagram में आप देख सकते हैं वहां से cell जो है एक से दो में तब्दील हो जाते हैं और इसको हम cytokinesis आप यहाँ पे देख सकते हैं इट्स अ कंपैरिजन बिटवीन एनिमल एंड प्लांट सेल साइटोकिनेसिस कि एनिमल में सेल जो है क्लीवेज की वजह से हो रहा है टू एंड वन जबकि साइटोकिनेसिस इन प्लांट उसमें सेल प्लेट की वजह से मेटाफेज प्लेट की वजह से जो हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था तो इस तरह से जो है वन डिप्लॉइड सेल प्रोड्यूस टू डिप्लॉइड हैप्लॉइड सेल मायोसिस वन यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है और एक डिप्लॉइड सेल जो है वो दो हैप्लॉइड सेल प्रोड्यूस करता है दो हैप्लॉइड सेल प्रोड्यूस करता है यू कैन सी द नेक्स्ट फेज इज इंटरकिनेसिस इंटरकिनेसिस जैसे ही मायोसिस वन खत्म होता है तो जो मायोसिस वन से जो सेल है ने हैप्लॉइड सेल्स बनते हैं वो दोबारा से अगले फेज में एंटर हो जाते हैं जिसको हम इंटरकिनेसिस कहते हैं आफ्टर वन मायोसिस बोथ हैप्लॉइड डॉटर सेल्स एंटर अ पीरियड ऑफ रेस्ट नोन एज इंटरकिनेसिस और इंटरफेज टू अब इंटरफेज टू जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है मायोसिस वन के फेज से या माइटोसिस के इंटरफेज से ये थोड़ा डिफरेंट है और किस तरह से डिफरेंस है यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली लिखा हुआ है देयर इज नो एस फेज इन द इंटरकिनेसिस टू और इंटरफेज टू इन द इंटरफेज टू देयर इज नो एस फेज तो इस वजह से ये जो है डिफरेंट है माइटोसिस या मायोसिस के इंटरफेज से सो इंटरफेज टू इज डिफरेंट फ्रॉम द इंटरफेज ऑफ द माइटोसिस और मायोसिस वन बिकॉज देयर इज नो एस फेज इन दिस एंड सो देयर इज नो डुप्लीकेशन ऑफ द क्रोमोसोम इन दिस फेज क्योंकि एस फेज नहीं है तो डुप्लीकेशन ऑफ क्रोमोसोम भी नहीं है सो आफ्टर इंटरफेज टू जो है सेल दूसरे मायोसिस फेज में एंटर हो जाता है और मायोसिस वन में क्या हुआ कि एक डिप्लॉइड सेल से दो हैप्लॉइड सेल बने अब ये दोनों हैप्लॉइड सेल फर्दर मायोसिस टू में से गुजरते हैं प्रोफेज टू मेटाफेज टू एनाफेज टू और टेलोफेज टू में से गुजर के चार सेल में तब्दील हो जाते हैं और मायोसिस टू जो है इट इज क्वाइट क्वाइट सिमिलर टू द माइटोसिस जो फर्क था मायोसिस और माइटोसिस का वो मायोसिस वन में कंप्लीट हो जाता है मायोसिस टू में ऑलमोस्ट सारे प्रोफेज मेटाफेज एनाफेज टेलोफेज सारे तकरीबन तकरीबन जो है माइटोसिस के जैसे ही होते हैं तो लेट्स डिस्कस मायोसिस टू द फॉर्मेशन ऑफ सेल वॉल इन प्लांट सेल अकर एंड क्रिएशन सॉरी प्रोफेज टू या हियर इज प्रोफेज टू फर्स्ट फेज ऑफ द मायोसिस टू इज प्रोफेज टू सो प्रोफेज टू टेक प्लेस मच लेस टाइम इट टेक मच लेस टाइम एज कंपेयर टू प्रोफेज वन इन दिस प्रोफेज न्यूक्लियाई एंड न्यूक्लियर इनवेल्व डिसअपीयर और कंडेंस हो जाते हैं और सेंट्रियोल मूव कर जाते हैं अपार्ट टू द अपोजिट पोल तो ये सारे स्टेप्स आप देख सकते हैं कि माइटोसिस में भी हमने प्रोफेज में पढ़े थे तो कोई डिफरेंस नहीं है यहाँ पे प्रोफेज टू में और मेटाफेज टू में आप देख सकते हैं कि वैसे ही जैसे हमने माइटोसिस में पढ़ा था कि क्रोमोसोम आपस में अपने आप को अलाइन कर लेते हैं इक्वेटोरियल लाइन पे इक्वेटर लाइन पे अलाइनमेंट कर लेते हैं यहाँ पे आप डिफरेंस देख सकते हैं मेटाफेज वन और मेटाफेज टू का डायग्राम में ऊपर मेटाफेज वन में आप देख सकते हैं कि पेयर ऑफ क्रोमोसोम है लेकिन यहाँ पे जो है पेयर ऑफ क्रोमोसोम नहीं है मेटाफेज टू में पेयर ऑफ क्रोमोसोम नहीं है बल्कि सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं
जो कि क्रोमोसोम के तौर पे एक्ट करेंगे, जैसा कि माइटोसिस में एक्ट किया था, और वो लाइन करेंगे, और एनाफेज के दौरान जो है सेंट्रोमियर टूटेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेंट्रोमियर आर क्लीव्ड एंड सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से अलहदा हो गए, सो सिस्टर क्रोमेटिड आर नाउ कॉल्ड सिस्टर क्रोमोसोम। अब सिस्टर क्रोमेटिड क्रोमोसोम के तौर पे एक्ट करेंगे, तो ऊपर एनाफेज वन में आप देख सकते हैं कि सेंट्रोमियर क्लीव्ड नहीं हुआ था, वो सेंट्रोमियर टूटा नहीं था, लेकिन एनाफेज टू में सेंट्रोमियर टूट रहा है, और क्योंकि ये हप्लॉयड है, ऑलरेडी हप्लॉयड है, तो जो नए सेल इनसे बनेंगे वो भी हप्लॉयड ही रहेंगे, इसमें रिडक्शन डिवीजन नहीं हो रही। एनाफेज वन में रिडक्शन डिवीजन हो रही थी, लेकिन यहाँ पे रिडक्शन नहीं हो रही, यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर जो है नेक्स्ट डॉटर सेल में सेम ही रहेगा, और टीलोफेज वन वही जो है रिवर्स ऑफ द प्रोफेज के, क्रोमोसोम जो है रिकंडेंस होना हो जाएंगे और न्यूक्लियर इनवेल्प जो है अपियर होना शुरू हो जाएगा, न्यूक्लियोलस भी अपियर होना शुरू हो जाएगा, स्पिंडल फाइबर डिसअपियर होना शुरू हो जाएंगे, और जो है सेल एक से दो में तब्दील होने के लिए साइटोकिनेसिस फेज में एंटर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं समरी ऑफ द मायोसिस वन। मायोसिस वन कैन बी डिवाइडेड इनटू प्रोफेज टू, मेटाफेज टू, एनाफेज टू, टीलोफेज टू एंड साइटोकिनेसिस अकर आफ्टर दैट, एंड साइटोकिनेसिस अकर इन अ सेम वे इन एनिमल सेल क्लीव्ड इंटू टू बाय पिंचिंग इन द सेल मेम्ब्रेन, जबकि प्लांट सेल में मेटाफेज उसकी फ्रेगमोप्लास्ट बनता है या सेल प्लेट बनती है, जिसकी वजह से वो एक से दो में टूटता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मायोसिस वन में एक सेल से दो सेल बने थे, एक डिप्लॉइड सेल से दो डिप्लॉइड सेल, एक डिप्लॉइड सेल से दो हप्लॉइड सेल बने थे, जबकि मायोसिस टू में दो हप्लॉइड सेल से फर्दर चार हप्लॉइड सेल बन गए। तो नेट मायोसिस का जो रिजल्ट है, एक डिप्लॉइड सेल जो है चार हप्लॉइड सेल प्रोड्यूस करता है। सो स्टूडेंट्स, होपफुली इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, एंड इफ यू हैव एनी क्वेरी और क्वेश्चन यू कैन आस्क मी इन